बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। माय नेम इज़ अवैस उमर एंड यू आर वाचिंग जीके विद इंजीनियर। इस वीडियो में हम बात करेंगे यूटीएस के थ्रू जो पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स के टेस्ट हुए थे उन पे। उनका रिजल्ट तो क्योंकि आ चुका है, अब नेक्स्ट जो फेज़ है वो इंटरव्यूज़ का है। लेकिन इंटरव्यूज़ से पहले कुछ पोस्ट ऐसी थी जिनके टाइपिंग टेस्ट होने हैं, जैसे एलडीसी की होगी, जैसे स्टेनोटाइपिस्ट होगी और कुछ और जिनके टाइपिंग टेस्ट मस्ट हैं। तो सबसे पहले उन पोस्ट के टाइपिंग टेस्ट होंगे। जब उनके टाइपिंग टेस्ट हो जाएंगे उसके बाद फिर इंटरव्यू का फेज़ एक ही बार स्टार्ट हो जाएगा। तो अभी मैं यूटीएस की वेबसाइट देख रहा था, उस पर एक छोटी सी अपडेट है, शेड्यूल अपडेट हुआ है टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड। यहाँ आप यूटीएस की वेबसाइट पे आए ज़रा, तो यहाँ पे आपको ये शेड्यूल शो हो रहा है। पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स पीबीएस स्किल टेस्ट फॉर द पोस्ट डीईओ स्टेनोटाइपिस्ट एलडीसी एंड वेरी टाइपिस्ट विल बी हेल्ड ऑन 24 नवंबर 2022 इन इस्लामाबाद, यानी इस्लामाबाद में 24 तारीख को और फिर 26 तारीख को लाहौर और कराची में। और नीचे नोट आप ये करें कि ओनली शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स कैन डाउनलोड देयर रोल नंबर स्लिप। अब रोल नंबर स्लिप जो है स्किल टेस्ट की वो उम्मीद है कल आ जाएगी। शेड्यूल अपडेट हो गया, रोल नंबर स्लिप कल तक आ जाएगी। तो इस मकसद के लिए भी जिन्होंने रिटन टेस्ट क्लियर किया है, जो लोग मेरिट पे आएंगे उनका फिर आगे ये होगा टेस्ट, टाइपिंग टेस्ट। और फिर इसके बाद इंटरव्यू का फेज़ है वो होपफुली दिसंबर के फर्स्ट वीक में शुरू होगा, वो भी शेड्यूल दिसंबर में आ जाएगा। तो आपने अभी ये क्लियर करना है टेस्ट, स्किल टेस्ट यानी कि टाइपिंग टेस्ट। उसके बाद फिर आपको नेक्स्ट फर्दर जो है वो शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा इंटरव्यूज़ के लिए। बाकी क्योंकि जो दूसरी असिस्टेंट मिनिस्टेरियल है या स्टैटिस्टिकल असिस्टेंट है उसका तो टाइपिंग टेस्ट नहीं है, उसका डायरेक्ट इंटरव्यू होना है। तो रिटर्न की बेस पे डायरेक्ट शॉर्ट लिस्टिंग उसकी होगी। तो होपफुली इंटरव्यूज़ भी जो हैं वो दिसंबर में शुरू हो जाएंगे। बाकी जिन लोगों ने इन पोस्ट के लिए दिया था टेस्ट, वो अपना ज़रा टाइपिंग के लिए तैयारी पकड़ें, टाइपिंग टेस्ट दें। वैसे बहुत शॉर्ट पीरियड पे हो रहा है, अभी आज शेड्यूल आ रहा है और 24 तारीख को टेस्ट है, तो ज़रा आप लोग तैयारी